नमस्कार, हिंदी साधन चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में बांधो ना नाव इस ठाव बंधु कविता के भावार्थ को हम देखने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। यह कविता निराला के अर्चना कविता संग्रह में संकलित है। कविता का प्रकाशन 1950 में हुआ था। बांधो ना नाव इस ठाव बंधु कविता में कवि डलमऊ के पक्के घाट पर गुंबद के नीचे बैठकर अपनी पत्नी को याद करके यह कविता लिखते हैं। कवि नाविक को अपनी नाव उस जगह पर बांधने के लिए मना करते हैं जिस घाट पर उसकी पत्नी नहाती थी, जिसे देखकर उसकी आंखें टिकी रह जाती थी। आइए कविता के भावार्थ को देखते हैं। कविता का भावार्थ कुछ इस प्रकार से है। कविता में कवि अपनी प्रेम कहानी को प्रकट करते हैं। कविता में नायक के भावनाओं का चित्रण किया गया है। कवि नायिका के सौंदर्य को याद करते हुए नाविक से कहते हैं, हे बंधु, तुम अपनी नाव को इस ठाव यानी इस जगह पर मत बांधो। अगर तुम अपनी नाव को इस जगह पर बांधोगे तो सारा गांव तुमसे तरह तरह से प्रश्न पूछेगा। इसीलिए तुम अपनी नाव को इस ठाव पर मत बांधो। यह वही घाट है जिस घाट पर मेरी प्रियतमा नहाया करती थी। मेरी आंखें उसे निहारती ही रहती थी। हम दोनों यहीं मिला करते थे। वह हंसते हंसते बहुत कुछ कह देती थी, लेकिन अपने हद में ही रहती थी। वह सभी की सुनती थी, लेकिन किसी को कुछ नहीं कहती थी। वह सभी का अत्याचार भी सहती थी और वह सबको मौका भी देती थी। हे बंधु, हे भाई, तुम इस ठाव अपनी नाव मत बांधो। आइए इस कविता के विशेष तथ्यों को देखते हैं। यह गीत नवगीत की आहट लिए हुए हैं, जिससे आगे चलकर और विकास हुआ। रूपकों और बिंबों का सुंदर अंकन किया गया है। यहाँ वस्तु चित्र में भाव चित्र को बड़ी सफलता से संयोया गया है। कवि व्यक्ति की बात करते करते 4 पंक्ति में उसके जीवन का समूचा इतिवृत्त पेश कर देता है। इस गीत को निराला या उनकी पत्नी मनोहरा देवी के व्यक्तिगत जीवन से जोड़ने की शीघ्रता से बचना चाहिए। कविता एक साथ कई स्तरों पर खुलती है, इसीलिए इसके किसी एक पहलू पर अनावश्यक बल नहीं देना चाहिए। कविता में नाव को, घाट को वस्तुवाचक अर्थ से आगे देखना चाहिए। इसी प्रकार हंसी को दाव देने को स्त्री मात्र तक संकुचित करने के बजाय जीवन, समाज और मानवीय चेतना के परलौकिक व्यापक संदर्भ तक देखना चाहिए। आइए कविता की पंक्तियों को देखते हैं। बांधो न नाव इस ठाव बंधु, पूछेगा सारा गांव बंधु। यह घाट वही जिस पर हंसकर, यह घाट वही जिस पर हंसकर वह कभी नहाती थी धंसकर। आंखें रह जाती थी फंसकर, कांपते थे दोनों पांव बंधु। वह हंसती बहुत कहती थी, फिर भी अपनों में रहती थी। फिर भी अपनों में रहती थी, सबकी सुनती थी, सहती थी, देती थी सबको दाव बंधु। वह हंसती बहुत कुछ कहती थी, फिर भी अपने में रहती थी, सबकी सुनती थी, सहती थी, देती थी सबके दाव बंधु। तो इस प्रकार से आज हमने निराला की कविता बांधो न नाव इस ठाव बंधु के भावार्थ को देखा और कविता को भी देखा। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।